Hello friends, I'm Reena Mukherjee once again with a new recipe. Welcome to my channel Cook with Reena. आज मैं बनाने जा रही हूँ कुलचा. कुलचा तो जनरली हम ओवन में ही बनता है, तंदूर में बनता है, तो लेकिन आजकल हर घर में तंदूर तो नहीं है, तो घर में ही हम तंदूर का जैसा ही कुलचा किस तरह बना सकते हैं वही मैं आपको बताने वाली हूँ आज. फॉर माई नॉन हिंदी स्पीकिंग व्यूअर्स, लेट मी एक्सप्लेन टू यू. टूडे आई एम गोइंग टू प्रिपेयर कुलचा. कुलचा इज अ फ्लैट ब्रेड विच इज प्रिपेयर्ड विथ लिवेंड डो. लिवेंड वॉट इज आई मीन इट्स प्रिपेयर विथ ऑल पर्पज फ्लोर. इट इज फर्मेंटेड. It is risen with using not using yeast but some baking powder and baking soda and sour curd. So it's traditionally it's prepared in a tandoor. We call it in India, we call it tandoor. It is a earthen oven, which deep oven, and we used to traditionally it was cooked in that oven, but since we do not have these kind of ovens in house, so we prepare it now at home also in our kitchen. And how can we do it to get the best result, I'll explain it to you. So here are my ingredients. Iske liye sabse pehle humko chahiye maida. This is all purpose flour. And this is baking powder, baking soda, cooking soda, and curd. This is little sour, it's better if it is thoda khatta ho to zyada acha hai. And melted butter. Aur uske usko usme dalne ke liye these are kalonji. Kalonji is like this. These are kalonji. And some chopped coriander, fresh coriander. And of course little we'll knead it with some little bit of water. So let's start. I'll tell you the measurement. Measurement iska aise hoga. He will take 1 cup of flour, all-purpose flour. This is exact. This will make around 3 medium-sized kulcha. See, this is 1 cup of flour. Now in this we'll add 1 teaspoon of, not 1 teaspoon, it's half teaspoon of baking soda, baking powder, and half teaspoon of baking soda. And half teaspoon of salt. Let me close it. Now mix it. Just bring the camera near. You just mix it nicely. Then you pour 2 tablespoons of curd. Melted butter,
at least 1 3 teaspoon you may say. Now knead it. Now pour little water at once. एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालना है. इसको एक सॉफ्ट डो बना लेंगे. यू नो एक्चुअली दिस कुलचास यू नीड सम टाइम फॉर दिस प्रिपरेशन. इन एडवांस यू हैव टू मेक सम प्रिपरेशन बिकॉज यू हैव टू गिव लिटिल टाइम टू राइज. So what you have to do if in winters you may have to knead the dough overnight, keep the to rise. But in summer when the temperature is hot, then maybe if you are want to make it at night, you can make preparation 3-4 hours before it, because it will take 2 hours to rise, first rise. And then 45 minutes for second rise. See, this is the dough. Use some dry maida. And you knead it. You don't have to knead it for much time. Just this will look like this. And now what you have to do, you have to keep it to rise in some warm place. See, I have brought like एयरटाइट अगर हो कीप इट इन द मिडल एंड कवर इट. इट विल टेक एटलीस्ट 2 आवर्स टू राइज. जैसे मैंने आपसे बोला कि अगर आपको रात को ये बनाना है, थोड़ी पहले से आपको इसकी प्रिपरेशन की जरूरत पड़ेगी. अगर आपको रात को बनाना है तो आप दिन में ही इसको सोच के रखिए और 3-4 घंटे पहले इस आटे को नीड करके गूंद के इसको आप कहीं पर वार्म प्लेस में ऐसे ढक के इसको राइज होने के लिए रख दीजिए. तो इसमें जो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर है और दही जो डाला है, इसके सहायता से ये थोड़ा फूल जाएगा. वैसे कमर्शियली इसमें ईस्ट की ज़रूरत होती है. हम घर में बिना ईस्ट के इसको बनाएंगे. जैसे घर में हमारी जो चीज़ें आमतौर पे उपलब्ध होती हैं, उसी से हम बनाने की कोशिश करते हैं इसको. तो अब ये मैंने ये रख दिया है 2 घंटे तक. हम इसके बाद 2 घंटे तक ये ऐसे रहेगा. इसके बाद क्या करना है, 2 घंटे के बाद ये देखेंगे ये फूल गया है. तब आप इसमें हाथ में थोड़ा सा तेल लगा के इसको हल्के हाथों से थोड़ा और नीट करिए, करके इसको देख आप इसके जैसे 1 कप है, इसमें मीडियम साइज के 3 आपके गोले बन जाएंगे. 3 जितने गोले बनाने हैं उसकी पेड़े बना के उसको आप फिर से दोबारा इस तरह ही ढक के रख दीजिए. तो आप देखेंगे 40-45 मिनट में ये जो पेड़े हैं वो फूल गए हैं. और जो फूले हुए पेड़े को आपने इस्तेमाल करना है कुलचा बनाने के लिए. तो चलिए हम 2 घंटे बाद फिर मिलते हैं. अब देखिए 2 घंटे 40 मिनट के बाद ये कैसे फूले हैं, अब मैं आपको दिखाती हूँ. 2 घंटे बाद जब फूल गए थे तब मैंने उनके 3 गोले बना के रख दिए थे. आप ये देखिए, ये गोले छोटे बने थे, अब फूल के एक दूसरे से चिपक गए हैं और ये फर्मेंट हो गया है. अब इसको हम हल्के हाथों से इस तरह से
पेड़ा बनाएंगे। अंदर से बिल्कुल फ्लफी हो गए हैं, ये जगह मैंने साफ कर ली थी, यहीं पर अब मैं आपको थोड़ा सूखा आटा फैलाइए। और इसको मैं हल्के हाथ से बेलती हूँ। इतने सॉफ्ट हैं ये कि थोड़ा सा भार लगते ही ये फूलने लगे। अब क्या करेंगे, अब चाहें तो ये प्लेन रख सकते हैं या थोड़ा अगर कलौंजी और हरा धनिया, ये खाने में भी अच्छे लगते हैं, देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। इसमें थोड़ा पानी का हाथ लगा दें, तवा मेरा गर्म हो गया है। इसके लिए बहुत ज्यादा गर्म तवे की आवश्यकता नहीं है, हल्के धीमे आंच में ही हम करेंगे। अब इसको उठा के इस तरफ भी थोड़ा पानी लगा देंगे। इसको तवे पे फैला देते हैं। इसके बाद हमने क्या करना है, इसके आस पड़ोस थोड़ा पानी के छींटे दे देंगे। विल पुट सम वाटर, दिस विल मेक सम एयर इन इट, स्टीम इन इट, एंड दिस विल हेल्प टू राइज दिस कुल्चा। थोड़ा और ज़रूरत है, लिटिल बिट मोर सो दैट इट मेक सम steam in it and it will be cooked in steam. By the time it is cooking, let's make another one. It will be cooked slowly. You can watch it from this glass cover. Please bring it close. See, it has already started, it's become fluffy. See, it's now time to flip. It's already this, ये छोटे छोटे बुलबुले से ऊपर आ रहे हैं, इसका मतलब अंदर ये पक रहा है। ये देखिए, little more water. Steam will get continued and very slow fire, let it cook. By the time it is cooked, our another kulcha is already, it's ready to go in.
It needs some patience and the end result will be very good. And once you are habituated in making this, it's a matter of practice, then you will see you can make it quickly also. Two together in two gases. See, you can increase the, this is already. So we want to have some brown spots. थोड़े ब्राउन होने चाहिए उसके ऊपर, उसका इंतज़ार करते हैं हम. थोड़ा इसको और फ्लिप कर देते हैं हम, थोड़ी देर और पका लेते हैं. अब जब एक बार फूल जाता है तब इसको गैस थोड़ा बढ़ा सकते हैं आप. इसमें थोड़ा सा बटर लगाते हैं हम. ये देखिए, नाउ दिस ब्राउन स्पॉट्स हैव अराइव्ड. This is ready. It's ready to serve. So let's do with our next one. We'll put some water at the back. Reduce the temperature, heat of the flame. Now we put one again and some water, as I said, for steaming. Steam banne ke liye jo gas ka flame hai wo kam hona zaruri hai, नहीं तो एकदम से जल जाएगा, पानी भी एकदम से इवेपोरेट हो जाएगा. पानी बाहर रहने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए. अगर आप देखते हैं कि पानी सूख रहा है और वो फूला नहीं है, तो यू कैन ऑलवेज ऐड सम वाटर इन इट. इट नीड सम स्टीम फॉर राइजिंग. हमारा मकसद है जो कुलचे के अंदर एक जाला सा बना होता है वो अगर आ जाए तो इसका बेस्ट रिजल्ट होगा. तो लेट्स सी, दो हम बनाए हैं, दो बना के देखते हैं. देखिए ये भी कितना अच्छा फूल चुका है. थोड़ा सा घी अभी लगा देते हैं, इसको पलटने का टाइम है. बैक साइड से भी कितना बढ़िया बन गया है. नाउ वील पोर सम मोर वाटर. लेट इट गेट कुक्ड इन द स्टीम. अब देखते हैं, ये पानी इसका पहले से सूख गया है तो अब थोड़ा टेम्परेचर बढ़ा देते हैं कि ताकि इसमें थोड़ा अच्छे से पक जाए, थोड़ा ब्राउन हो जाएगा ये. लेट अस सी, ये देखिए, वाओ, इसमें स्पॉट्स आ गए हैं, दैट मीन्स इट इज कुक्ड नाइसली. अगर आप इसको और ब्राउन करना चाहते हैं तो बेशक आप कर लीजिए, लेकिन ये बिल्कुल इस तरह से आप उतारेंगे तो बिल्कुल सॉफ्ट आपको मिलेगा. थोड़ा और दबा लेती हूँ. आई होप दिस इज डन नाउ. देखिए लग रहा है ना बाजारी, बल्कि बाजार से भी अच्छा दिख रहा है आपको. और ये घर में बना हुआ है, पौष्टिक है, इसमें कोई ईस्ट के इस्तेमाल नहीं हुआ है. अच्छे से अच्छा आप बटर लगा के मैदा, तो
आप बेहतर है कि आप अपने घर वालों को बेहतर पौष्टिक चीज़ खिलाइए। अब इसको अंदर से एक कट करके देखते हैं कि कैसा बना है ये। ये देखिए इसका जाला कितना अच्छा जाला बना है, ये देखिए। ये कुलचा में यही ज़रूरत है और ये बिल्कुल बहुत अच्छे से बन गया है, इसका बहुत अच्छे से पका है और पूरे बहुत गर्म है, इसको हाथ नहीं लगा पा रही हूँ मैं। अब ये देखिए कितना बढ़िया जाला है। देखिए बिना ईस्ट के बिना कुछ घर में सिर्फ बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और दही से कितने अच्छे वो बन गए। तो लीजिए तैयार है। तो चलिए अब मैंने कुलचा बनाया है, इसके साथ खाने के लिए जो मटर बनते हैं उसकी रेसिपी लेके भी मैं अगली बार आपके सामने हाजिर होंगी। तो मटर और कुलचा दोनों मिला के बहुत अच्छा एक नाश्ता कहिए या आप लंच करिए डिनर करिए, नॉर्थ इंडिया में तो ये बहुत फेमस है। सो फ्रेंड्स आई होप यू हैव लाइक्ड इट, दिस इज सो सॉफ्ट फ्रॉम इनसाइड एंड हेयर इन इंडिया वी कंज्यूम इट विथ चिकपी चाट, चिकपी सैलड टाइप। इट्स प्रिपेयर्ड विथ ऑल रॉ वेजिटेबल्स, अनियंस एंड क्यूकम्बर, टोमेटोज एंड विथ सम चाट मसाला एंड वी ईट इट विथ दिस और विथ सम potato curry. So I hope you have liked it and you will try it and you must try this. Thank you. Or now after viewing this, I hope you have liked it, so please like and share and do not forget to give comments. It's very important. You please give me your feedback whether you have liked it or you want some improvement or any questions or something you want me to do for you, please leave your comment. It's very important. Thank you so much. I shall wait for your comments. Bye-bye.